Welcome, my dear students, and today we are going to start a new lesson. And recently we have completed haloalkane and halorine, which belongs to the organic portion, okay. And from today onward we are studying physical chemistry. We'll take one lesson of physical chemistry, okay, and after this we will take one lesson of inorganic chemistry, okay. So we are going in this manner: organic, physical, inorganic, okay. Again we will take organic, physical, then inorganic, okay. So as the name of lesson is on the board, that is chemical kinetics. Chemical kinetics is a very, very important lesson, and what you think about chemical kinetics, what is the ideas in your mind, okay? What is the meaning of chemical kinetics, and why it is necessary, and why it is essential to study in the 12th class, and why in NCERT it is added in NCERT, why it is in our syllabus, okay? So this is the first question: why it is necessary? Iski hame kya zarurat hai, kyun padhna chahiye, okay? As we are the student of chemical science, and we are the learner, and the chemical science is a practical science, okay? Means laboratory mein jaate hain hum, practicals perform karte hain, okay, different chemicals ko mix karte hain, unka reaction hota hai, product banta hai, whatever sab cheeze hai. Hamare environment mein bahut sare reactions hote hain, jaise ki humne iron pieces kept in the atmosphere, it get rusted, okay, and the growth of the plant, our growth, okay, so many reactions, we are making food at home, this is also a reaction. So numerous reactions are going on in our environment, and numerous reactions we are observing, but we don't know at how speed, at how much speed, at how much velocity, at how much rate these processes are going on. So to know the speed of a chemical reaction, to know the speed of chemical reaction, this chapter will help you to understand how the reaction takes place and what is its speed, what is its rate. Means we have taken a two reactant, okay, बहुत ही कॉमन रिएक्शन, जैसे कि हम लेते हैं एक एसिड लिया, हमने एक बेस लिया, टेस्ट ट्यूब में ऐड कर दिया, जैसे ही ऐड किया वैसे ही प्रोडक्ट बन गया, ओके. तो कितने समय में रिएक्शन हुआ, कितने समय में रिएक्शन हुआ, ये हम कैसे जानेंगे, वो हम जान सकते हैं केमिकल काइनेटिक्स के हेल्प से, अगर हम इसका प्रॉपर तरीके से स्टडी करते हैं. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट लेसन, एंड this lesson requires much more attention than haloalkane and halorine, okay, because all these are what, very theoretical, and it involves calculation, it involves derivation. So this is very fine lesson, it requires very much attention. So we'll start with the meaning, okay. What is the meaning, meaning of chemical and meaning of kinetics, okay. So chemical ka meaning kya hota hai, what is the meaning of chemical? Chemical is nothing but it is a substance, and substance nothing but substance may be atom, compound, or molecule. Compound or molecule is nothing but it is a matter, okay. So we are now well known, and we are able to know about chemical. Now the kinetics, kinetic, this word is comes from the Greek word, and the Greek word is kinesis. This is a Greek word, and Greek word is
काइनेसिस। ग्रीक वर्ड कौन सा है? काइनेसिस है। और काइनेसिस का मीनिंग क्या है? द मीनिंग ऑफ काइनेसिस इज मोमेंट। ओके, व्हाट इज मोमेंट? दिस इज द मोमेंट। ओके, मैं चल रहा हूं, दिस इज माय मोमेंट। ओके, दिस इज द मोमेंट। ओके, दिस इज द मोमेंट। ओके, तो ये काइनेटिक्स है। ओके, मोमेंट, जो भी मोमेंट हो रहा है उसको हम काइनेटिक बोलेंगे, काइनेसिस बोलेंगे। ओके, सो दिस इज द मीनिंग। ओके, नाउ अब हमें देखना है केमिकल का मोमेंट। केमिकल का मोमेंट मतलब कैसे? हमने रिएक्टेंट लिया, रिएक्टेंट ए लिया, रिएक्टेंट बी लिया। ओके, एक टेस्ट ट्यूब में रिएक्टेंट ए है, दूसरे में रिएक्टेंट बी है, दोनों को हमने क्या किया? मिक्स कर लिया। तो अब ये जो मॉलिक्यूल्स है रिएक्टेंट ए और बी के, अगर इनके बीच में केमिकल रिएक्शन होती है, इफ देयर इज केमिकल रिएक्शन अकरिंग, देन दे विल कोलाइड। द मॉलिक्यूल्स ऑफ ए एंड मॉलिक्यूल्स ऑफ बी कंपाउंड, दे विल कोलाइड, दे विल मूव। ओके, दे विल स्ट्राइक। ओके, एंड आफ्टर दैट केमिकल रिएक्शन विल अकर। ओके, एंड केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो गया है तो अब कितने समय में वो प्रोडक्ट फॉर्म करेगा, ये हमें स्टडी करना है केमिकल काइनेटिक्स में। ओके, तो केमिकल काइनेटिक्स का डेफिनेशन, डेफिनेशन बहुत ही सिंपल है। अब ये जो केमिकल काइनेटिक्स पढ़ रहे हैं हम, फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ रहे हैं। ओके, केमिस्ट्री के अंदर पढ़ रहे हैं हम, केमिस्ट्री के अंदर फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ रहे हैं हम। ओके, तो हम ये कहेंगे इट इज अ ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री। ओके, इट इज ए ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री विच डील्स विथ द स्टडी ऑफ, विच डील्स विथ द स्टडी ऑफ रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन। इसमें रेट स्टडी करेंगे हम, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन एंड द मैकेनिज्म, एंड द मैकेनिज्म बाय विच द रिएक्शन इज अकरिंग। ओके, मतलब केमिकल काइनेटिक्स केमिस्ट्री का एक ब्रांच है, फिजिकल केमिस्ट्री का ब्रांच है, जिसमें हम केमिकल रिएक्शन की वेलोसिटी, उसकी स्पीड, उसका रेट स्टडी करेंगे और साथ में उसका मैकेनिज्म भी। ओके, ये दोनों ही चीज़ें, स्पीड और मैकेनिज्म, ये दोनों चीज़ें एक साथ स्टडी करना है हमें। हम स्पीड स्टडी करेंगे, मैकेनिज्म स्टडी नहीं करेंगे, ऐसा नहीं चलेगा। हमें ये दोनों ही कॉन्स्टिट्यूएंट को साथ में लेके रखना होगा। ओके, नाउ दिस इज ऑल अबाउट द हेडिंग। ओके, देखो 8 मिनट्स हो गए। ओके, लेकिन 8 मिनट होने के बाद में भी सिर्फ हम क्या एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं आपको, इसका मीनिंग, इसकी इम्पोर्टेंस, इसके कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है। ओके, अभी हमने केमिकल काइनेटिक्स स्टडी नहीं किया है, अभी हमने सिर्फ डेफिनेशन पढ़ी है और डेफिनेशन का मीनिंग समझा है। ओके, नाउ वी आर स्टार्टिंग। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, वी आर स्टडिंग द केमिकल काइनेटिक्स, एंड एज वी know that different chemical reaction takes to complete different time, okay? अलग अलग reaction को complete होने के लिए अलग अलग समय लगता है, okay? कुछ reaction seconds में हो जाते हैं, कुछ को minutes लगते हैं, कुछ को hours लगते हैं, कुछ को weeks लगते हैं, कुछ को months लगते हैं, कुछ chemical reaction को तो कई साल लग जाते हैं, कुछ कुछ reaction को hundreds of years भी लग जाते हैं, okay? तो केमिकल काइनेटिक्स में अभी हमें क्या करना होगा, हमें डिफरेंट रिएक्शंस को उनके रेट के हिसाब से डिवाइड करना होगा। ओके, जब हम उनका काइनेटिक स्टडी कर पाएंगे। ओके, तो पहली बात मैं आपसे ये बोलना चाहता हूँ, द फर्स्ट थिंग इज दैट एज द केमिकल रिएक्शन अकर्स एट द डिफरेंट रेट्स, ऑन द बेसिस ऑफ द केमिकल रिएक्शन आर डिवाइडेड इंटू 3 टाइप्स। व्हाट इज the what are these 3 types? Number 1, very fast reactions. Okay, very fast reactions. Okay, or what we can say, instant. Okay, instant reactions, or we can say instantaneous reaction.
instantaneous reaction. Okay, number two, the reactions which are occurring at moderate speed. Okay, moderate reactions. Reactions which are occurring at moderate speed. Number three is very slow reaction. Very slow reaction. Okay, these are the three types. Okay, very fast reaction, instantaneous reaction, moderate reaction, or the medium speed reaction. As you can say, very slow reactions. Okay, now we'll see one by one what happens in very fast reaction. सबसे फास्ट रिएक्शन में क्या होता है? ओके, तो पहले ये दो रफ कर देता हूं मैं. ओके, वेरी फास्ट रिएक्शन. अब वेरी फास्ट रिएक्शन का मतलब क्या है? ओके, दो रिएक्टेंट लिए हमने, मिक्स किया, प्रोडक्ट मिल गया. ओके, जितनी जल्दी मैं बोल रहा हूं उससे भी 10 गुना कम समय के अंदर ये रिएक्शंस हो जाते हैं. जैसे कि बहुत ही कॉमन एग्जांपल बताता हूँ मैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सोडियम हाइड्रोक्साइड. सोडियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन में हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड के सॉल्यूशन में मैंने सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन मिक्स किया. जैसे ही मिक्स किया, दोनों रिएक्टेंट कॉन्टेक्ट में आए, वैसे ही रिएक्शन स्टार्ट हो गई और प्रोडक्ट भी बन गया. और प्रोडक्ट बनने के लिए कितना समय लगा? प्रोडक्ट बनने के लिए 10^-14 से 10^-16 सेकेंड्स का क्या है, समय लगता है. वेरी फास्ट रिएक्शन मीन्स व्हाट वी कैन से, द इंस्टेंट रिएक्शंस रिक्वायर्स 10^-14 टू 10^-16 सेकेंड्स. ओके, इतना कम समय इन्हें लगता है. ओके, सो दिस इज द टाइमिंग. और इतने कम समय में होने वाले रिएक्शंस का हम काइनेटिक स्टडी नहीं करते हैं, मतलब काइनेटिक स्टडी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत कम समय है. इस कम समय के अंदर हम, इतने कम समय में हम कुछ भी स्टडी नहीं कर सकते हैं. ओके, एंड what we can say, these reactions are so fast, they occur as soon as the reactants are brought together. Such reactions involves ionic species. इसमें क्या involve होते हैं? Ionic species involve होते हैं, cation और anion इसमें involve होते हैं. और ये जो reactions होते हैं, ये ionic reactions होते हैं. These are ionic reactions. Okay. Now, टाइमिंग तो मैंने आपको बता दिया. अब कुछ दो एग्जाम्पल बता देता हूं मैं आपको. वेरी फास्ट रिएक्शन, इसके सिंपल से दो एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, इसको रफ कर देता हूँ. अभी हमें तो पता ही है कि हम फास्ट रिएक्शन पढ़ रहे हैं. ओके, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, प्रेसिपिटेशन. ओके, प्रेसिपिटेशन का एग्जाम्पल ले लेते हैं. मैं इसमें लेता हूँ सिल्वर नाइट्रेट AgNO3, इसका मैंने सॉल्यूशन ले लिया. ओके, AgNO3 एक्वियस सॉल्यूशन ले लिया. ओके, इसमें ऐड कर दिया NaCl, सोडियम क्लोराइड. इंस्टेंट रिएक्शन है, आयनिक रिएक्शन है. ओके, Ag पॉजिटिव, NO3 नेगेटिव. Na पॉजिटिव, Cl नेगेटिव, अपोजिट आयन क्या हो गए, कंबाइन हो जाए. देन वी विल गेट AgCl प्लस NaNO3. ओके, तो ये रिएक्शन क्या होगा, इतने समय में हो जाएगा, इतने समय में कंप्लीट हो जाएगा. तो हम इसका काइनेटिक्स स्टडी नहीं कर सकते. ओके, अनदर एग्जांपल, व्हाट वी कैन टेक अनदर एग्जांपल, द वेल नोन एग्जांपल, हर किसी को याद होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सोडियम हाइड्रोक्साइड. ओके,
जैसे ही मिक्स किया वैसे हमें क्या मिल जाएगा, NaCl, ओके, कौन सा एक्वियस सॉल्यूशन और वाटर, ओके, रेडी एक्वियस, ओके, दीज आर फास्ट रिएक्शंस, ओके, नाउ स्टूडेंट सेकेंड रिएक्शन इज मॉडरेट रिएक्शन. मॉडरेट रिएक्शन मीन्स वॉट, फॉर इज सिंपल, हम बाइक चला रहे हैं, हम बाइक 70 की स्पीड में भी नहीं चला रहे हैं और हम बाइक 20 की स्पीड में भी नहीं चला रहे हैं, हम मॉडरेट 40 की स्पीड से चल रहे हैं, ओके, सो मीडियम रेंज, ओके, तो ऐसी रिएक्शन मीन दोज केमिकल रिएक्शन विच नॉट रिक्वायर सो लेस टाइम, नॉट रिक्वायर सो मच टाइम, ओके, दे आर रिक्वायर्स व्हाट वी कैन से अप्रोक्सीमेट और व्हाट वी कैन से मॉडरेट रिएक्शन टेक्स अप्रोप्रिएट टाइम, ओके, एंड द इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट मॉडरेट रिएक्शंस को हम केमिकल एंड काइनेटिक्स में बहुत ही इजीली स्टडी कर सकते हैं, ओके, ये जो रिएक्शंस होती है मॉलिक्यूलर रिएक्शंस होती है और हम इसको इजीली स्टडी कर सकते हैं केमिकल काइनेटिक्स में, ओके, नाउ दीज रिएक्शन टेक्स प्लेस एट द मेजरेबल रेट एट द रूम टेम्परेचर. Mostly these reactions are molecular in nature and the examples are the inversion of cane sugar, okay, this is the sucrose C12H22O11 plus water, okay, hydrolysis ho raha hai iska, inversion ho gaya, inversion hone ke baad mein molecule invert ho gaye, break ho gaya, hydrolysis ho gaya aur glucose aur fructose mil gaye, medium reaction se hoga ye, 2-3 ghante mein reaction, 3 ghante mein reaction complete ho jayega, मोस्टली 4 घंटे में हो जाएगा, हम इसको स्टडी कर सकते हैं, ओके, डीकम्पोजिशन ऑफ हाइड्रोजन पर ऑक्साइड H2O2, रूम टेम्परेचर पे H2O2 डीकम्पोज हो जाएगा, वाटर और ऑक्सीजन मिलेगा हमें, ओके, तो ये रिएक्शन भी रूम टेम्परेचर पे हो जाती है, ओके, दैट्स व्हाई वी विल रिक्वायर द अप्रोप्रिएट टाइम, ओके, मीडियम रेंज ऑफ टाइम सो वी कैन स्टडी इन द केमिकल काइनेटिक्स. नाउ माय डियर स्टूडेंट्स द लास्ट और थर्ड रिएक्शन इज very slow reaction, okay, these reactions occurs extremely at slow rate, okay, extremely slow and takes months, mahino lag jate hai isko, saalo lag jate hai, jaise ki bahut well known example hai, kiska example hai, formation of a diamond, okay, formation of diamond requires thousands of years or बहुत सारा प्रेशर लगता है उसको, बहुत ज़्यादा टन्स का प्रेशर लगता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर भी लगता है, ओके, और कॉमन एग्जांपल अगर हम हमारे डे टू डे लाइफ में देखें तो रस्टिंग ऑफ आयरन स्लो प्रोसेस है, ओके, बहुत ही धीरे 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 सरफेस से स्टार्ट होता है, बल्क में धीरे धीरे बल्क में जाता है, ओके, और क्या बताना चाहिए आपको, कार्बन और ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन ऑफ कार्बन एंड ऑक्सीजन एट रूम टेम्परेचर गिविंग राइज टू कार्बन डाइऑक्साइड, ये बोर्ड पे लिखने की जरूरत नहीं है, आपको पता होगा, ठीक है, और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन रूम टेम्परेचर पे क्या बनेगा, H2O बनेगा, तो ये बहुत ही स्लो रिएक्शन से इनको महीनों लग जाते हैं, तो ऐसे रिएक्शन जिनको महीनों लग जाते हैं उनको हम जनरली स्टडी नहीं करते हैं केमिकल काइनेटिक्स में, ओके, सो दीज आर द थ्री रिएक्शंस, okay, and we have classified the reactions into three type, very fast, moderate reaction and very slow reaction, okay, and today we'll stop here and we'll see in the next lecture with the next point, okay, and I think hope you understand, and if you have any query, any problem, you can WhatsApp me, you can call me at any time, okay, I am ready for your doubts.